सतनाम वाहिगुरु साहिब जीओ सगल कुणाती दाती स्वामी बिनो सुनो एक दीना देहो दर्श नानक बनहरी जियड़ा पल पल कीना तेरे कवन कवन कुण कह कह कामा तू साहिब कुणी निदाना तुमरी महिमा वर्णन सको तू ठाकुर ऊच भगवाना तुमरी महिमा वर्णन सको तू ठाकुर ऊच भगवाना बख्शंद पाशाह तन तन श्री गुरु ग्रंथ साहिब सच्चे पातशाह जी मुबारक चरणों में सबाईमान सत्संगी प्यारियो असीसा बख्शो अदबनल आखो जी वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतेह। हुणे ही आप सत्कारयोग सिंह साहिब जी और पासों इतिहास के विचार सरवण कर रहे थे। दस अज की विचार थोड़े नाल सांझी करनी चाहुंदा है। आम जिंदगी दे विच आपां वेखने हैं चार पदार्थों की बड़ी चर्चा है, धर्म अर्थ काम मोख। अज आपां धर्म की विचार करनी, सतगुरु जी ने कृपा की इन चारे पदार्थों में जो सब तो मुखी रखिया वो धर्म नू रखिया, क्योंकि बाकी चार चीज जिहड़ियां तीन चीजा ने उन्हां नू वरतण दा ढंग जिहड़ा वो धर्म ने सिखाउणा है। अर्थ का मतलब है पैसा, काम का मतलब है कामनावां, मैं पैसा किवें कमाउणा है किवें खर्चना है असल विच धर्म सिखाउंदा है। मैं अपनी जिंदगी दे अंदर अपनियां भावनावां नूं किन्ना कु सीमित रखना है। हुण भावनावां मारियां नहीं जांदियां, ना गुरमत उपदेश दिंदी भावना नूं मारीए। इच्छा रख, पर इच्छा किहो जी रख, किथे जाके पूरी हो जाए, ते ये गल भी गुरमत सिखाउंदी है, धर्म सिखाउंदा है। एक तीजा पक्ष है मुक्ति का द्वारा, उते खलोते ही धर्म की बुनियाद ते है, ये तो मिलनी रहमत विचों है। तो अज आपां धर्म की गल करनी। धर्म की परिभाषा विद्वाना ने वखो वखरे तरीके नाल दित्ती है। डॉक्टर भाई वीर सिंह होरां दे अनुसार धर्म का अर्थ त्री तातू तो बनिया, धारण करन योग चीज जिन्हों असी धारण करके अपनी जिंदगी सुहेली कर सकी धर्म है। भाई वीर सिंह और वचन ने कान सिंह नाभा ने अर्थ किए ने, कहन लगे जिंदगी दे अंदरूनी पक्ष नूं संभाल के रखण दे चंगे कर्मा दे नेकी दे उन्हां दे संभालण दा नां ही धर्म है। गुरु पातशाह दे कोलों एक गल पुछी है, सतगुरु जी तुसी की वचन देंदे हो?
ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਬਚਨ ਹੈ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਦਾ, ਏਕੋ ਧਰਮ ਦ੍ਰਿੜ ਹੈ ਸਭ ਕੋਈ, ਗੁਰਮਤ ਪੂਰਾ ਜੁਗ ਜੁਗ ਹੋਈ। ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਕੋਈ ਇੱਕੋ ਹੀ ਧਰਮ ਅਪਣਾ ਲੇ, ਵਾਰ ਵਾਰ ਉਹਨੂੰ ਧਰਮ ਬਦਲਣ ਦੀ ਲੋੜ ਨਾ ਪਵੇ, ਇੱਕੋ ਧਰਮ ਐਸਾ ਅਪਣਾ ਲੇ ਤੇ ਉਹਨੂੰ ਜੁਗਾਂ ਜੁਗਾਂਤਰਾਂ ਤੱਕ ਉਹ ਬੀਤ ਜਾਏ, ਸਮਾਂ ਜ਼ਿੰਦਗੀਆਂ ਲੰਘ ਜਾਣ, ਪਰ ਉਹ ਧਰਮ ਨੂੰ ਬਦਲਾਉਣ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਪੈਂਦੀ ਜੇ ਗੁਰਮਤੀ ਰੰਗਣ ਵਿੱਚ ਰੰਗਿਆ ਹੋਇਆ। ਹੁਣ ਸਤਿਗੁਰੂ ਇਹ ਤੇ ਦਾਵਾ ਸਾਰੀ ਬੰਨਣਗੇ ਵੀ ਸਾਡਾ ਧਰਮ ਚੰਗਾ ਹੈ, ਸਾਡਾ ਧਰਮ ਚੰਗਾ ਹੈ। ਆ ਜਿਹੜਾ ਇੱਕੋ ਧਰਮ ਹੈ ਇਹਦੀ ਗੁੰਝਲ ਨਹੀਂ ਨਾ ਖੁੱਲੀ, ਇਹ ਤੇ ਸਾਰੇ ਧਰਮ ਦੀ ਦਾਵੇ ਬੰਨਣਗੇ। ਤੁਸੀਂ ਕਿਰਪਾ ਕਰਕੇ ਸਾਨੂੰ ਸਮਝਾਓ। ਤੇ ਫਿਰ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਕਿਰਪਾ ਕਰ ਦਿੱਤੀ, ਇਸ ਗੱਲ ਨੂੰ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਹੋਰ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਖੋਲ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਹਜ਼ੂਰ ਦਾ ਬਚਨ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹੋ ਨਾ, ਬੜਾ ਪਿਆਰਾ। ਮਾਲਕ ਆਖਦੇ ਨੇ ਸਰਬ ਧਰਮ ਹੈ ਸ੍ਰੇਸ਼ਟ ਧਰਮ, ਸਾਰੇ ਧਰਮਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਸਭ ਤੋਂ ਸ੍ਰੇਸ਼ਟ ਧਰਮ ਹੈ, ਸਭ ਤੋਂ ਚੰਗਾ ਧਰਮ ਹੈ। ਇੱਕ ਬੇਨਤੀ ਹੋਰ ਕਰਾਂ, ਫਿਰ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਅੱਗੇ ਤੋਰਨੇ। ਧਾਰਮਿਕ ਦੁਨੀਆਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਵੀ ਘਾਟ ਨਾ ਕਿਨਹੀ ਕਹਾਇਆ, ਸਭ ਕਹਤੇ ਹੈ ਪਾਇਆ। ਘੱਟ ਕਿਸੇ ਨੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਹਾਇਆ, ਸਾਰੇ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਮੈਂ ਪਾ ਲਿਆ ਰਵਾਂ। ਧਾਰਮਿਕ ਦੁਨੀਆਂ ਅੰਦਰ ਵੀ ਐਸੇ ਦਾਵੇ ਬੰਨੇ ਜਾਂਦੇ ਹੈ, ਪੁਰਾਣੇ ਸਮੇਂ ਚ ਵੀ, ਅੱਜ ਵੀ। ਜਿਹੜੇ ਮਰਜ਼ੀ ਧਰਮ ਨੂੰ ਲੈ ਲਈਏ, ਹਰੇਕ ਬੰਦਾ ਇੱਕ ਦਾਵੇਦਾਰ ਬਣ ਕੇ ਬੈਠਿਆ ਹੋਇਆ ਵੀ ਆਹ ਧਰਮ ਮੇਰਾ, ਇਹ ਤੈਨੂੰ ਪਾਰ ਲਾ ਦੇਗਾ। ਅਣਗਿਣਤ ਧਰਮ ਦੀਆਂ ਵੀ ਅੱਜ ਦੁਨੀਆਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਅਸੀਂ ਖੂਬੀਆਂ ਕੱਢ ਕੱਢ ਕੇ ਦੱਸਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਚੇਤਾ ਰੱਖਿਓ ਜੇ ਗੁਰਮਤਿ ਏਡੀ ਵਿਲੱਖਣ ਹੈ ਦੁਨੀਆਂ ਨਾਲੋਂ। ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਜਦੋਂ ਸਰਬ ਧਰਮ ਹੈ ਸ੍ਰੇਸ਼ਟ ਧਰਮ ਆਖਿਆ ਤਾਂ ਉਹਦੇ ਅੱਗੇ ਸਿੱਖ ਧਰਮ ਨਹੀਂ ਲਾਇਆ, ਕਦਾਚਿਤ ਨਹੀਂ ਲਾਇਆ, ਬਲਕਿ ਉਪਦੇਸ਼ ਦਿੱਤਾ ਸਰਬ ਧਰਮ ਹੈ ਸ੍ਰੇਸ਼ਟ ਧਰਮ, ਹਰ ਕੋ ਨਾਮ ਜਪ ਨਿਰਮਲ ਕਰਮ। ਜਿਹਦੇ ਅੰਦਰ ਸਜਣਾ ਇਹ ਦੋ ਗੁਣ ਨੇ ਨਾ, ਉਹ ਮਨੁੱਖ, ਉਹਦਾ ਧਰਮ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਉਹ ਸਦੀਵ ਕਾਲ ਸੱਚ ਹੈ। ਹਰ ਕੋ ਨਾਮ ਜਪ ਨਿਰਮਲ ਕਰਮ। ਹੁਣ ਇਸ ਗੱਲ ਨੂੰ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਸਮਝਣਾ, ਧਰਮ ਕੀ ਹੈ ਜੇ ਵਾਰ ਵਾਰ ਵਿਚਾਰ ਬੇਨਤੀ ਕਰਾਂ। ਮਨੁੱਖ ਦੇ ਅੰਦਰ ਜਦੋਂ ਵੀ ਕਦੇ ਹੰਕਾਰ ਪੈਦਾ ਹੁੰਦਾ ਨਾ, ਉਹ ਹਮੇਸ਼ਾ ਚੰਗੇ ਕੰਮਾਂ ਚੋਂ ਪੈਦਾ ਹੁੰਦਾ, ਮਾੜੀਆਂ ਚੋਂ ਹੰਕਾਰ ਨਹੀਂ ਪੈਦਾ ਹੁੰਦਾ। ਕਿਉਂਕਿ ਤੁਸੀਂ ਕਦੇ ਦੇਖਿਓ ਕਿਸੇ ਮਨੁੱਖ ਦੀ ਕਿਰਤ ਹੋਵੇ, ਕਿਹੋ ਜਿਹੀ ਵੀ ਕਿਰਤ ਹੋਵੇ, ਉਹ ਆਪਣੇ ਬੂਹੇ ਅੱਗੇ ਲਿਖ ਕੇ ਲਾ ਦਿੰਦਾ ਮੇਰੀ ਕਿਰਤ ਆ ਹੈ। ਪਰ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਚੋਰੀਆਂ ਨੇ, ਬੇਈਮਾਨ, ਮਾੜੇ ਕੰਮ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਦੇ ਆਪਣੇ ਬੂਹੇ ਅੱਗੇ ਲਿਖ ਕੇ ਨਹੀਂ ਲਾਇਆ ਵੀ ਮੈਂ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਕੰਮ ਕਰਨ ਵਾਲਾ। ਕਿਉਂਕਿ ਸਭ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਮਾੜੇ ਕੰਮਾਂ ਨਾਲ ਮੇਰੀ ਬਦਨਾਮੀ ਤੇ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ, ਮਾੜੇ ਕੰਮਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਮੇਰਾ ਹੰਕਾਰ ਨਹੀਂ ਵੱਧ ਸਕਦਾ। ਹੰਕਾਰ ਨੂੰ ਵਧਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਬੰਦਾ ਆਪਣੀ ਗੱਲ ਨੂੰ ਵਧਾ ਚੜਾ ਕੇ ਤੇ ਕਹਿ ਦਿੰਦਾ, ਪਰ ਕਦੇ ਲੁਕਾਉਂਦਾ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਧਰਮ ਕਦੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਲੁਕੋ ਕੇ ਕਮਾਉਂਦਾ, ਧਰਮ ਹਮੇਸ਼ਾ ਨਸ਼ਰ ਕਰਕੇ ਕਮਾਉਂਦਾ, ਤੇ ਜਦੋਂ ਵੀ ਕਦੇ ਲੁਕਾਉਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦਾ ਉਦੋਂ ਮਾੜੇ ਕੰਮਾਂ ਨੂੰ ਲੁਕਾਉਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦਾ। ਸਤਿਗੁਰੂ ਨੇ ਕਿਰਪਾ ਕੀਤੀ, ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਭਲਿਆ ਪੁਰਖਾ, ਨਹੀਂ ਅਸਲ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਧਰਮ ਦੀ ਤਸਵੀਰ ਅਸਲ ਵਿੱਚ ਵਿਖਾਉਣੀ ਚਾਹੁੰਦਾ। ਜਦੋਂ ਕਦੇ ਨਿਰਮਲ ਕਰਮ ਕਰੇਗਾ ਉਦੋਂ ਨਿਰਮਲ ਕਰਮ ਕਰਦਿਆਂ, ਚੰਗੇ ਕੰਮ ਕਰਦਿਆਂ, ਸੱਚੇ ਮਾਰਗ ਚੱਲਦਿਆਂ ਉਸਤਤ ਕਰੇ ਜਹਾਨ। ਜਦੋਂ ਸੱਚੇ ਮਾਰਗ ਤੇ ਤੁਰੇਗਾ ਤੇ ਜਹਾਨ ਤੇਰੀ ਉਸਤਤ ਕਰੇਗਾ, ਜਦੋਂ ਇਸ ਰਾਹ ਤੇ ਤੁਰੇਗਾ ਦੁਨੀਆਂ ਉਸਤਤ ਕਰੇਗੀ। ਤੇਰੇ ਕੰਨਾਂ ਵਿੱਚ ਪਏ ਹੋਏ ਉਸਤਤ ਦੇ ਬੋਲ ਮੁੜ ਕੇ ਤੇਰੇ ਅੰਦਰ ਉਹ ਹੰਕਾਰ ਪੈਦਾ ਕਰ ਜਾਣਗੇ, ਜਿਹੜੇ ਤੇਰੇ ਅੰਤਰ ਆਤਮੇ ਤੋਂ ਮੁੜ ਕੇ ਤੈਨੂੰ ਉਸੇ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਲਿਆ ਕੇ ਫਿਰ ਖੜਾ ਕਰ ਜਾਣਗੇ। ਇਸ ਲਈ ਜਿਹੜੇ ਚੰਗੇ ਕਰਮਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਹੰਕਾਰ ਨੂੰ ਧੋਣ ਦੇ ਲਈ ਇੱਕ ਕੰਮ ਤੈਨੂੰ ਹੋਰ ਕਰਨਾ ਪਏਗਾ, ਹਰ ਕੋ ਨਾਮ ਜਪ। ਹਰੀ ਦਾ ਨਾਮ ਵੀ ਨਾਲ ਦੀ ਨਾਲ ਜਪੀ। ਤੁਸੀਂ ਕਦੇ ਦੇਖਿਓ ਜੇ ਆਪਾਂ ਕੱਪੜੇ ਖਰੀਦ ਕੇ ਲੈ ਕੇ ਆਉਂਦੇ ਹਾਂ ਨਾ, ਤਾਂ ਘਰ ਚ ਮਸ਼ੀਨਾਂ ਵੀ ਰੱਖਦੇ, ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਵੀ ਕੱਪੜਾ ਪਹਿਨਾਂਗਾ ਤੇ ਮੇਲਾ ਵੀ ਹੋਣਾ, ਪਹਿਨਾਂਗੇ ਤੇ ਮੇਲਾ ਵੀ ਹੋਵੇਗਾ, ਤੇ ਮੇਲਾ ਹੋਇਆ ਤੇ ਧੋਣਾ ਵੀ ਪਏਗਾ, ਤੇ ਹਰ ਬੰਦੀ ਆਪਣੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦਾ ਬੰਦਾ। ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਤਿਗੁਰੂ ਆਖਦੇ ਨੇ, ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਜੇ ਮੈਂ ਚੰਗੇ ਕੰਮ ਕਰਾਂਗਾ ਭਲਿਆ ਪੁਰਖਾ, ਮਨੁੱਖ ਦੇ ਲਈ ਉਪਦੇਸ਼ ਹੈ, ਜੇ ਚੰਗੇ ਕੰਮ ਕਰਾਂਗੇ ਤਾਂ ਚੰਗੇ ਕੰਮ ਕਰਦਿਆਂ ਕਰਦਿਆਂ ਵੀ ਕਈ ਵਾਰੀ ਅੰਦਰ ਹੰਕਾਰ ਦੀ ਮੈਲ ਲੱਗ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਤੇ ਹੰਕਾਰ ਦੀ ਮੈਲ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਨਾ ਉਹ ਕੇਵਲ ਧਰਮ ਦੀ ਦੁਨੀਆਂ ਧੋ ਸਕਦੀ ਹੈ, ਉਹ ਕੇਵਲ ਅੰਤਰ ਆਤਮੇ ਤੋਂ ਮਾਲਕ ਦੀ ਰਹਿਮਤ ਦਾ ਨਾਮ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਉਹ ਸਾਡੇ ਅੰਦਰਲੇ ਕਰਮ ਨੂੰ ਧੋ ਕੇ ਉਹਨੂੰ ਪਵਿੱਤਰ ਕਰ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਇਸ ਲਈ ਚਾਰ ਪਦਾਰਥਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਧਰਮ ਦੀ ਗੱਲ ਪਹਿਲਾਂ ਆਉਂਦੀ ਹੈ। ਤੁਸੀਂ ਹੈਰਾਨ ਹੋਵੋਗੇ, ਜਿਹੜੇ ਜਪਜੀ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਬਾਣੀ ਵਿੱਚ ਖੰਡ ਨੇ ਪੰਜ, ਉਹਨਾਂ ਖੰਡਾਂ ਦੀ ਵੀ ਆਰੰਭਤਾ ਜਦੋਂ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਕੀਤੀ ਤੇ ਧਰਮ ਖੰਡ ਤੋਂ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਕੀਤੀ। ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਪਹਿਲਾਂ ਧਰਮ ਨੂੰ ਤੇ ਧਾਰਨ ਕਰ, ਬਾਕੀ ਗੱਲਾਂ ਤੇ ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਆਉਣਗੀਆਂ, ਪਹਿਲਾਂ ਧਰਮ ਨੂੰ ਧਾਰਨ ਕਰ।
सतगुरु ने रहमत की कहन लगे धर्म है जेड़ा वो तेरी अंदरूनी जिंदगी की दौलत नु संभालने वास्ते है। मैं नेक इंसान बनिया रवां। भाई वीर सिंह ने किताब लिखी सी किसी वेले बड़ी प्यारी शुद्ध स्वरूप बड़ी ज्यादा चीज है। उहदे विच उहने जिक्र किया भी हरेक मनुख के अंदर कुछ एक पशु बिरतियां ते कुछ एक नेक बिरतियां ते चंगियां बिरतियां गुरमुखताई वालियां बिरतियां देवते वालियां बिरतियां हरेक मनुख के अंदर ने। फर्क सिर्फ इतना है वो किसी ने उन्ह पशु बिरतियां नू दबाउण दी जाच सिख लई ते पशु बिरतियां अंदर ही लोभ है अंदर की संतोख है। तुम कदे नहीं देखा होगा कदे किसी ने लोभ खरीदिया हो कदे किसी ने संतोख खरीदिया हो। जीवन की बिरती का तब्दील हो जाना ही धर्मी हो जाना है। अंदर की काम है ते अंदर की काम तो मुक्ति की दात है। अंदर की मोह है ते अंदर की मोह तो ऊंचा उठ के प्रेम की अवस्था है। अंदर ही है सारा कुछ। अंदर ही हंकार है ते अंदर ही प्यार है। जिन्ना चिर हंकार है उन्ना चिर प्यार नहीं। जो प्यार है तो उदे हंकार नहीं। प्यार तो अंदर ही है ना। मनुख बाहरों से कुछ भी नहीं लेके आता। यह तो अंदरों ही कौन तब्दील कर सकता है। यह बेईमान नू इमानदार कौन बना सकता है। कामी नू नेक पुरश कौन बना सकता है। एदे अंदरले लोभ नू संतोख विच कौन बदल सकता है। एदे अंदरले मोह नू प्रेम विच कौन बदल सकता है। एदी अंदरली तृष्णा नू संतोख विच कौन बदल सकता है। वो केवल अंदरला धर्म है। वो जिहड़ा इहनू अंदरों सिखाउंदा है अंदरों इहदे मजबूर करदा है। इकलचे तरखियो धर्म धारण करन दा अर्थ हुंदा है मैं अपनी जिंदगी दी वागडोर गुरु नू पकड़ाउण लगा। सतगुरु मैं अनजाण है मैं पता नहीं जिंदगी दे राह ते तुरदिया मैं कदों मेले कर्म करना ते तू एक कृपा करी जदों तू मेरे बैठ मेरी जिंदगी दे अंदर जदों मैं कदे कोई माड़ा कर्म करन लगा तू धर्म बन के मेरे अंदर बैठा होया ते मेरी जिंदगी दी डोर तू उदों ही खिच सकना है। हुण इह गल ते कबीर साहब कह सकदे ने ना आपां नहीं कहिंदे। ओह कबीर साहब कहिंदे ने कबीर कुकर राम को मुतिया मेरो नौ गले हमारे जेवरी जय खिंचे ते जाओ। कहन लगे मेरे मन विच मालिक ने मेरे गल विच इक धर्म रूपी जंजीर ही पट के पा दित्ती मेरा भी मन भटक पैंदा है। ओ कहिंदे ने सानू समझाउण वास्ते दसदे ने वैसे ओ तां उत्तम बात है एक गल समझण लई। कहन लगे हुण रब दी कृपा वरतदी है जदों कदे मेरा मन भटकदा है ते उहने हथ विच हुक्म रूपी जंजीर पकड़ी होई है। इह नहीं दावा भी मैं गलत कम नहीं करदा। इह दावा भी मेरे मालिक ने हथ विच जंजीर पकड़ी होई है मैनूं गलत कम करन ही नहीं दिंदा। ओह हुक्म दी डोरी विच बन के रखदा मैनूं माड़े पासे जाण ही नहीं दिंदा। तो सहिबक्ते ने कहन लगे पहली गल जितनी भी धर्म की दुनिया विच वापरनी है जितनी भी अगलेरे पंथ विच वापरनी है तो वह केवल ते केवल एक धर्म की है। धर्म नू धारण करिया ही मनुख नू सोझी आ सकती है। धर्म नू धारण करिया ही मनुख अपने जिंदगी की अंदरूनी दौलत नू बचा सकता है। धर्म नू धारण करिया ही ए पशु बिरतियां नू दबा सकता है। धर्म नू धारण करिया ही ए रब दे दर दा पंधी बन सकता है। धर्म नू धारण करिया ही इहनू जिंदगी दा मकसद पता लग सकता है। धर्म नू धारण करिया ही जिंदगी दे चंगे गुण पैदा कर सकता है। उस तो बिना नहीं जी होने। दूसरा पक्ष भी तुहाडे सन्मुख रखा ताकि गल समझ लग जाए। तुसीं कदे देखियो बंदा जिंदगी जिउंदा है जिहड़ी चीज ने सदीव नहीं रहना उहदे लई किन्ने उपराले ने। जिहड़ी चीज ने सदीव रहना उहदे लई कोई उपराला नहीं। जिन्ना बंदा धन कमाउंदा है खिमा करे जो उन्ना कदे धर्म नहीं कमाउंदा। जिन्ना वक्त धन नू दिंदा जितने बेईमाने जितने गलत रस्ते भी ए अपना के धन नू कमाउण दी कोशिश करदा है ना यकीन करके जाणियो इन्हें धर्म लई उतना वक्त कदे भी नहीं दिता। सच हकीकत यह है। बाकी मरण तो बाद ते गल दूर दी है। चलो उते साडियां अखां तो परोखे दी गल है। मैं बेनती करा इसे जिंदगी दे अंदर जो पंजाह तो टप जांदा है ए दुनिया दे पदार्थ उदो ही खिन मैं कौड़े हो गए जितले माया भोग विच ना कोई कर सकै किसका रोबे रोज। पर धर्म ने तेरी जिंदगी दे अंदर सजना जो तेरा कोई भी नहीं ना होवेगा उदो जय मात पिता सुत मीत ना पाई मन ऊहा नाम तेरे संग सहाई जय महाभयान दूत जम दलै ते केवल नाम संग तेरे चलै। पर बंदे दी एक अवस्था है आद अंत जो रखन हार
ਜਿਸਿਉ ਪ੍ਰੀਤ ਨਾ ਕਰੇ ਗਵਾਰ ਜਾਂ ਕੀ ਸੇਵਾ ਨਾ ਉਹਨੇ ਤੇ ਪਾਵੇ ਤਾਂ ਸਿਉ ਮੂੜਾ ਮਨ ਨਹੀਂ ਲਾਵੇ ਜੋ ਠਾਕੁਰ ਸਤ ਸਦਾ ਹਜ਼ੂਰੇ ਤਾਂ ਕੋ ਅੰਧਾ ਜਾਣਤ ਦੂਰੇ ਜਾਂ ਕੀ ਟਹਿਰ ਪਾਵੇ ਦਰਗਹਿ ਮਾਨ ਜਿਸੈ ਬਸਾਰੇ ਮੁਗਧ ਅਜਾਨ ਸਦਾ ਸਦਾ ਇਹ ਭੁੱਲਣ ਹਾਰ ਇਹ ਤੇ ਸਦੀਵ ਕੱਲ ਭੁੱਲਾ ਕਰਦਾ ਆ ਜਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਇਹਦੇ ਆਦਿ ਅੰਤ ਸਹਾਈ ਹੋਣੀ ਹੈ ਉਹਦੇ ਲਈ ਇਹਨੇ ਨਿਮਖ ਨਹੀਂ ਕਦੇ ਮਨ ਲਾਇਆ ਜਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਨੇ ਇਹਨੂੰ ਜਦੋਂ ਕੋਈ ਵੀ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਹੋਣਾ ਉਦੋਂ ਵੀ ਨਹੀਂ ਬਾਂਹ ਪਕੜਨੀ ਹੈ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਇਹਨੇ ਕਦੇ ਵੀ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੀ ਸੋਚ ਨਹੀਂ ਲੜਾਈ ਸਤਿਗੁਰੂ ਆਖ ਰਹੇ ਨੇ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਭਲਿਆ ਪੁਰਖਾ ਧਰਮ ਇੱਕ ਉਹ ਦੌਲਤ ਹੈ ਜਦੋਂ ਦੁਨੀਆਂ ਦੀਆਂ ਦੌਲਤਾਂ ਹਾਰ ਜਾਣ ਤੇ ਉਹ ਉਦੋਂ ਵੀ ਜੀਵਨ ਦੀ ਸਾਥੀ ਬਣਦੀ ਹੈ ਨੈਨੋ ਨੀਰ ਬਹਿ ਤਨਖੀਨਾ ਭਏ ਕੇਸ ਦੁਲਵਾਨੀ ਰੁੱਧਾ ਕੰਠ ਸ਼ਬਦ ਨੀ ਉਚਰੇ ਅਬ ਕਰੇ ਪ੍ਰਾਣੀ ਰਾਮ ਰਾਏ ਹੋ ਹੈ ਬੈਦ ਬਨਵਾਰੀ ਆਪਣੇ ਸੰਤੈ ਲਿਹੋ ਉਬਾਰੀ ਮਾਥੇ ਪੀਰ ਸਰੀਰ ਜਲਨ ਹੈ ਕਰ ਕਰੇਜੇ ਮਾਹੀ ਐਸੀ ਬੇਦਨ ਉਪਜ ਖਰੀ ਪਈ ਵਾਂਕਾ ਔਖਦ ਨਾਹੀ ਹਰ ਕਾ ਨਾਮ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਜਲ ਨਿਰਮਲ ਇਹ ਔਖਦ ਜੈ ਸਾਰਾ ਗੁਰ ਪ੍ਰਸਾਦ ਕਹਿ ਜਨ ਭੀਖਨ ਪਾਵੋ ਮੋਖ ਦੁਆਰਾ ਇੱਕ ਬੇਨਤੀ ਦੱਸ ਕਈ ਵਾਰੀ ਕਰਦਾ ਦੁੱਖ ਦੀ ਗੱਲ ਇਹ ਹੈ ਜਪਜੀ ਸਾਹਿਬ ਜਬੋਤੀਆਂ ਬਾਣੀਆਂ ਮੈਂ ਨਿਹੜੀ ਗੱਲ ਰੱਖਦੀ ਹਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਨੇ ਪੌੜੀਆਂ ਵਿੱਚ ਬਿਆਨ ਕੀਤਾ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਕਦੇ ਸੋਚੋ ਭਾਈ ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਸ਼ਬਦ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੌੜੀਆਂ ਕਿਉਂ ਕਹਿੰਦੇ ਅਕਸਰ ਆਪਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਵੀ ਆਸਾ ਕੀ ਵਾਰ ਦੀਆਂ 24 ਪੌੜੀਆਂ ਨੇ ਜਾਂ ਜਪਜੀ ਸਾਹਿਬ ਦੀਆਂ 38 ਪੌੜੀਆਂ ਨੇ ਬਹੁਤ ਵਾਰੀ ਇਸ ਕਰੋਗੇ ਜ਼ਿਕਰ ਤੇ ਮਾਲਕ ਨੂੰ ਪੁੱਛੀਏ ਹਜ਼ੂਰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਸਜਣਾ ਕਾਰਨ ਉਹਦੇ ਪਿਛੋਕੜ ਵਿੱਚ ਇਹ ਹੈ ਭਾਈ ਤੂੰ ਰੁੜਦਾ ਫਰਸ਼ਾਂ ਤੇ ਤੇ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਚੁੱਕ ਕੇ ਮਿਲਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਅਰਸ਼ਾਂ ਤੇ ਫਰਸ਼ਾਂ ਤੇ ਰੁੜਨ ਵਾਲੇ ਆ ਤੈਨੂੰ ਅਰਸ਼ਾਂ ਨਾਲ ਸਾਂਝ ਪਾਉਣ ਲਈ ਕੇਵਲ ਤੇ ਕੇਵਲ ਕੰਮ ਪੌੜੀ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਉਸ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਨਹੀਂ ਹੁਣ ਬੰਦੇ ਦੀ ਬਦਕਿਸਮਤੀ ਹੈ ਇਹਨੇ ਜਿੰਨੀਆਂ ਪੌੜੀਆਂ ਪੜੀਆਂ ਨੇ ਨਾ ਓਨੀਆਂ ਕਦੇ ਚੜੀਆਂ ਨਹੀਂ ਤੁਸੀਂ ਕਦੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਚ ਦੇਖ ਲਿਓ ਜਿਤਨੀਆਂ ਪੌੜੀਆਂ ਨੇ ਪੜੀਆਂ ਓਨੀਆਂ ਨੇ ਚੜੀਆਂ ਨਹੀਂ ਤੇ ਸਫ਼ਰ ਕਦੇ ਵੀ ਪੜਿਆ ਮੁੱਕਦਾ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਕੋਈ ਬੈਠ ਕੇ ਪੌੜੀ ਦੇ ਕੋਲ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਪੜਦਾ ਰਹੇ ਵੀ ਆਹ ਪੌੜੀਆਂ ਫਲਾਨੀ ਥਾਂ ਤੇ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ ਇਹ ਪੌੜੀਆਂ ਫਲਾਨੀ ਥਾਂ ਤੇ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ ਤੇ ਗੱਲ ਤੇ ਚੜਿਆ ਬਣਨੀ ਹੈ ਨਾ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਤਾਂ ਬੇਨਤੀ ਕਰ ਰਿਹਾ ਜਪਜੀ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਹੀ ਇੱਕ ਮੁਬਾਰਕ ਬਚਨ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਸਾਂਝਾ ਕਰਨਾ ਹਜ਼ੂਰ ਆਖਦੇ ਨੇ ਇਹ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪਤ ਪਵੜੀਆਂ ਅੱਗੇ ਕੀ ਹੈ ਸ਼ਬਦ ਚੜੀਏ ਖੋਏ 21 ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਚੜ ਕੇ ਹੀ ਕਮਿਕ ਹੋ ਸਕਦੇ ਪੜ ਕੇ ਨਹੀਂ ਜੇ ਤੂੰ ਕੱਲਾ ਪੜੀ ਜਾਵੇ ਪੜਨ ਦਾ ਮਤਲਬ ਐਸਾ ਨਹੀਂ ਵੀ ਜਪਜੀ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਪਾਠ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਮੇਰਾ ਮਕਸਦ ਇਹ ਨਹੀਂ ਹੈ ਨਿਤਨੇਮ ਲਾਜ਼ਮ ਹੀ ਕਰਨਾ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹ ਨਹੀਂ ਪਰ ਦੂਜਾ ਪੱਖ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਰੱਖਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੁਣ ਜਿਹਨੇ ਪੌੜੀਆਂ ਪੜ ਲਈਆਂ ਵੀ ਆਹ ਪੌੜੀ ਫਲਾਨੀ ਥਾਂ ਤੇ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਪੜਨਾ ਵੀ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਪਰ ਜੇ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਉੱਤੇ ਰੋਜ਼ ਪੜ੍ਹਨ ਤੇ ਰੁਕਿਆ ਹੋਇਆ ਔਰ ਸਾਡਾ ਸਮਾਜ ਇੱਥੇ ਹੀ ਖਲੋਤਾ ਅਸੀਂ ਜਿਤਨੀਆਂ ਪੌੜੀਆਂ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹਾਂ ਮੈਂ ਫਿਰ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਗੱਲ ਦੋਹਰਾਵਾਂ ਉਨੀਆਂ ਚੜ੍ਹਦੇ ਨਹੀਂ ਤੇ ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਨੇ ਕਿਰਪਾ ਕੀਤੀ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਇੱਕ ਗੱਲ ਹੋਰ ਪੰਨੇ ਬੰਨੀਏ ਉਹ ਗੱਲ ਇਹ ਪੰਨੇ ਬੰਨਣ ਵਾਲੀ ਹੈ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਧਰਮ ਦਾ ਰਾਹ ਹੈ ਨਾ ਇਹ ਅਕਸਰ ਅਸੀਂ ਜਦੋਂ ਵੀ ਕਦੇ ਦੁਨੀਆਂ ਵਿੱਚ ਵਰਤਾਂਗੇ ਤੇ ਇਹਨੂੰ ਰਾਹ ਸ਼ਬਦ ਕਵਾਂਗੇ ਰਸਤਾ ਕਵਾਂਗੇ ਪਰ ਖਿਆਲ ਕਰਿਓ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਫੈਸਲਾ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਸੰਤ ਕਾ ਮਾਰਗ ਧਰਮ ਕੀ ਪੌੜੀ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਸੰਤ ਦਾ ਰਸਤਾ ਗੁਰਮੁਖ ਦਾ ਰਸਤਾ ਬੰਦਗੀ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਦਾ ਰਸਤਾ ਇਹ ਆਮ ਨਹੀਂ ਹੈ ਇੱਥੇ ਦੋ ਚੀਜ਼ਾਂ ਇਕੱਠੀਆਂ ਕਰ ਦਿੱਤੀਆਂ ਮਾਲਕ ਨੇ ਪੌੜੀ ਆਖ ਦਿੱਤਾ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਪੌੜੀ ਇਸ ਲਈ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਖੂਬੀ ਦੀ ਬਾਤ ਇਹ ਹੈ ਜਦੋਂ ਕਦੇ ਰਸਤਾ ਵੇਖੀਏ ਨਾ ਰਸਤਾ ਭਾਵੇਂ ਤੁਸੀਂ 2 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਤੈਅ ਕਰ ਲਓ ਰਸਤਾ ਭਾਵੇਂ 10 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਤੈਅ ਕਰ ਲਓ ਰਸਤਾ ਭਾਵੇਂ ਅਖੀਰ ਤੱਕ ਵੀ ਪਹੁੰਚ ਜਾਓ ਭਾਵੇਂ ਪਹਿਲੇ ਪੜਾਅ ਤੇ ਪਹੁੰਚ ਜਾਓ ਕਿਤੇ ਵੀ ਆਪਣੇ ਮਨ ਵਿੱਚ ਮਿਥ ਲਈਏ ਜਦੋਂ ਵੀ ਕਦੇ ਰਸਤੇ ਵਿੱਚ ਠੋਕਰ ਵੱਜ ਗਈ ਨਾ ਤੇ ਖਿਆਲ ਕਰਿਓ ਉੱਥੋਂ ਹੀ ਕੱਪੜੇ ਝਾੜ ਕੇ ਦੁਬਾਰੇ ਫਿਰ ਬੰਦਾ ਸਫ਼ਰ ਤੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਲਏਗਾ ਕੋਈ ਐਸਾ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਆਪਾਂ ਰੋਜ਼ ਦਿਹਾੜੇ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਭਾਈ ਕੋਈ 10 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਸਫ਼ਰ ਤੈਅ ਕਰ ਗਿਆ ਹੋਵੇ ਤੇ ਅਚਾਨਕ ਠੋਕਰ ਵੱਜ ਕੇ ਡਿੱਗ ਪਿਆ ਹੋਵੇ ਤੇ ਫਿਰ ਉਹ ਕਵੇ ਵੀ ਹੁਣ ਪਹਿਲੇ ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਤੋਂ ਫਿਰ ਸਫ਼ਰ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਐਸਾ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਜਿੱਥੋਂ ਡਿੱਗ ਪਿਆ ਉੱਥੋਂ ਹੀ ਦੁਬਾਰੇ ਫਿਰ ਸਫ਼ਰ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਭਲਿਆ ਪੁਰਖਾ ਮੈਂ ਧਰਮ ਦੀ ਦੁਨੀਆਂ ਨੂੰ ਪੌੜੀਆਂ ਕਿਉਂ ਕਿਹਾ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਅੰਤਰ ਹੈ ਇਹ ਅੰਤਰ ਇਹ ਹੈ ਵੀ ਜੇ ਤੂੰ ਕਿਤੇ ਪਹਿਲੀ ਪੌੜੀ ਤੋਂ ਡਿੱਗ ਪਿਆ ਫਿਰ ਵੀ ਸਫ਼ਰ ਤੈਨੂੰ ਪਹਿਲੇ ਡੰਡੇ ਤੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਨਾ ਪੈਣਾ
जे तू कि सफर करदियां विचकारों डंडियों डिग पे आ फिर भी तेन पहले डंडे तू शुरू करना पौड़ी की मर्यादा नहीं होंगी जिनमे डंडे तू तू डिगे तो उन्ने ही डंडे तू उठ के शुरू कर लवे ते आखरी गल ए है जदे तू आखरी डंडे तो डिग पे आ ते फिर भी ख्याल करियो जे जिन्ना चिर छत ते पैर नहीं रखिया जांदा जे किते उठों भी डिग पिया सजना ते चेता रखी तेरा सफर जेड़ा इतना मुकिया होया ए ना मन विच भावना रखी भी हुण मैं उठों ही सफर फिर शुरू कर लांगा फिर पहले डंडे तो ही शुरू करना पैना। सतगुरु कृपा कर रहे ने कह लगे इस पौड़ी ते जो नर चुके सो आए जाए दुख पाएगा तद ही तुसी कदे देखियो जदो बंदा आम सफर कर दे है ना ते सफर कर दिया कई कुछ काम होर कर लेंदा है पर जदो कदे पौड़ी चढ़दा है ना ध्यान ना देखो जो तो बहुते चार पांच छे काम नहीं कर सकता हाँ एक अद्धा काम कोई नाल तुरे जांदी है जिहदी सुरत दा टका है वो कर सकता है बाकी काम नहीं कर पाउंदा पौड़ी हमेशा ध्यान नाल चढ़नी पैंदी है। साहिब आखदे ने कहण लगे भलिया पुरखा जिहड़ी धर्म की दुनिया ना वह एक पौड़ी की तरह है धर्म कमाई तो होना है जिन्ना चिर हिरदे दे अंदर प्रीत नहीं पैदा होंगी जिन्ना चिर मन नहीं नाल जुड़ता जिन्ना चिर अंतर आत्मा नाल नहीं जुड़ता ध्यान नहीं रखा जाता पौड़ी चढ़ते हैं तो उन्ना चिर धर्म कमाया ही नहीं जाना। दो कु गल्लां तुहाडे नाल होर सांझियां करा देखो असीं आ साखी ते बहुत बारी सुना देने हैं पर अपने बड़े पासे घट आने हैं आ साखी बहुत बारी तो सुनी होगी मैं तो इशारे ही कर रहे सांझे सतगुरु गरीब नवाज पातशाह जी सुल्तानपुर लोधी ने सुल्तानपुर लोधी दे विच दो गल्लां बड़ियां अजीब ढंग दियां पैदा होईयां। जदों गुरु नानक साहब जी धर्म कमा रहे सन लोकां रौला पा दिता कहण लगे मोदी खाना उजाड़ दिया है जदों साहब धर्म कमा रहे सन उदों लोकों रौला पा दिता भी इन्हें मोदी खाना उजाड़ दिता है क्योंकि सतगुरु के धर्म कमाउण दा ढंग इह सी दुनिया की किरतकार करदिआं होइआं भी ध्यान उन्हां दा रब विच है ध्यान परमेश्वर विच है। जे एक कहिंदे ने तां जबान कल्ली गिणती दा एक नहीं कहिंदी उन्हां दा मन भी कहिंदा भी रब एक है जे उह जबानों सत कहिंदे ने ते सत कहिंदिआं गिणती दे सत चेते नहीं आउंदे असल विच उहनूं अंदरों भी अपने मालक दा चेता आउंदा परमेश्वर दा चेता आउंदा। एक बेनती होर करा इत्थे रोक के फिर गल अगे तुरने जो तुसी किसी भी बच्चे नूं स्कूले पढ़न पाउंदे हो ते दोनों गल्लां तों अणजाण हजे उहनूं नहीं पता किसी गल दा ते असीं फिर की करने हैं उहने कुदरत जरूर वेखी होई है असी की करने भी उहदी जिंदगी दे अंदर उहदे जिहड़े पहली बारी तुसी कायदा पकड़ाओगे पहली बारी किताब पकड़ाओगे कोई शब्द वरत लो तो उहदे विच दो चीजां बराबर होणगीआं एक पासे अखर लिखे होणगे दूजे पासे कुदरत की कोई तस्वीर नाल दित्ती होवेगी जिवें अज अजोके समय च ए फॉर एप्पल आपां कह दिंदे बी फॉर बैट कह दिंदे। हुण वक्त गुजरिया उहो बच्चा जिहनूं दो चीजां तुसी दे के तोरिया सी अज वह बच्चा उची एजुकेशन लै बैठा बहुत उची पढ़ाई कर रहा है ते अज उहदी किताब देखो ते हैरान होवोगे उहदी किताब च केवल अखर ने हुण तस्वीर नहीं है। उहनूं पुछीए भी भलिया जिहड़ी तू शुरुआत कीती सी अज क्यों गोआ बैठा है अज ते तैनूं नाल चाहीदी सी होया कि वह बच्चा समझावेगा भी असल विच मैनूं इस चीज का पता सी इहदे नाल जोड़ के मैनूं अखरां का पता लग गया ते वक्त होया जदों मैनूं इन्हां चीजां दा ग्यान हो गया ते उह तस्वीरां विचों मिलस गईआं हुण मैनूं ते अखरां नाल वास्ता हो गया हुण मैनूं तस्वीरां नाल वास्ता नहीं है। होया कि भी धर्म की गल भी इवें शुरू होई सी किसे वेले धर्म की गल भी इवें शुरू होई सी सतगुरु कहण लगे भी इवें तू धर्म कमा अपनी नजर विच सामने रख जे तू सत कहना है तो तेरे हिरदे च भी एक भावना पैदा होवे भई मैं सत परमेश्वर नूं भी सत मन्ना तू सदीव सत है तू कदे मरना नहीं है। हुण होया कि बंदे ने दुनियावी किरत तां याद रख ली इह उह नलायक विद्यार्थी है जिहड़ा तस्वीरां तां याद रख लैंदा नाल दे अखर गुआ लैंदा सियाणा विद्यार्थी ते उह हुंदा ना जिहड़ा तस्वीरां गुआ देंदा अखर पकड़ लैंदा पर अणजाण विद्यार्थी उह है जिहड़ा तस्वीरां नूं ते याद रख के पूजण लग पिया ते अखर गुआ बैठा। हुण तस्वीरां दा कोई मुल नहीं क्योंकि तस्वीरां ते कोई जाके स्कूल किसे कॉलेज विच कहे वी मैं सारियां तस्वीरां बारे जाणदा तुसीं पुछो मैनूं की पुछना
पर जे वह कवे भी तेरे कोई सर्टिफिकेट कोई पढ़िया हो कितों का तो कहना भी यह गल मेरे कोई नहीं है तो कोई भी स्कूल कॉलेज उन्होंने प्रवान करने लिए तैयार नहीं होगा। मनुख ने अनगिणत तरीकों के नाल अपनिया चीजा ते याद रख लिया पर जेड़े असल विच धर्म के अखर का ज्ञान सी ओ इन्हें अपनी जिंदगी चो गवा लिया। धन गुरु नानक साहब जी ने सुल्तानपुर लोधी विच बैठ के एक गल स्पष्ट कर दी कहन लगे सजना दुनिया की अख नाल वेखेगा ते मैं एक दुनियावी धंधा कमा रहा होवांगा पर जे तू धर्म की अख नाल वेखेगा ते मैं अंदरों धर्म कमा रहा होवांगा। दूजी तस्वीर दूजी तस्वीर तू वेखेगा सुल्तानपुर लोधी विच कुछ एक लोग ऐसे ने जिहड़े काम छड के आए ने छड आए दियो काम मुसलमान तुसीं कदे वेखो जदों अज भी अरब दे मुल्कां विच तुसीं देखो उत्थे जदों नमाज दा वक्त है सारियां दुकानां बंद धंधा छड दिओ इस वेले धंधा नहीं करना इस वेले धर्म कमाउण दा वक्त है ओ छड के हथ पैर धो के सुचेत हो के मस्जिद विच आ गए काजी अगे लगे आ पिछे नवाब दौलत खां है सारे लोग देखने यू लग रहे हैं जिम्मे धर्म कमा रहे ने उन्होंने एक भी बंदा धंधा नहीं कमा रहा सारे धर्म कमा रहे सन सारे नमाज पढ़ रहे सन पर मेरे सतगुरु की नजर में एक भी बंदा धर्म नहीं कमा रहा। देखो सुल्तानपुर दिलो दी साखी बहुत बारी सुनी है हजूर सच्चे पातशाह अडोल खलोते रहे ते उस वेले नवाब दौलत खां ने पहली वचन आख्या कहन लगे भी गुरु नानक साहब महाराज जी नूं देखो तुसी मोदी खाने च सेवा करते रहे हो मैं तुहाडे तो बड़ा प्रभावित है ते मसा तुसी तीन चार दिन बाद अज दर्शन दिते ने ते मैं ये गल तुहानू पुछनी चाहुंदा है भी तुसी असी हुण धर्म कमा रहे सी ते रब दी गल कर रहे सी नमाज अदा कर रहे सी ते तुसी तुहीन कीती नमाज दी। हजूर हस के कहण लगे भी भले आपां कमें नमाज दी तुहीन नहीं कीती ना ही सिक्खी कदे किसे दे धर्म दा तुहीन करदी है किसे धर्म की बात नहीं है धर्मी बंदियां दियां आईयां होईयां कमजोरियां दा जिक्र है जिन्हों असीं धर्म ते ला दिंदे आ धर्म की विचार चर्चा नहीं है गुरु ग्रंथ साहिब जी की बाणी विच सारे धर्मां दी कोई गल है धर्म दे बंदियां दियां कमजोरियां दा जदों जिक्र आउंदा है असीं उहनूं धर्म नाल जोड़ दिंदे आ। मुसलमान वीर दियां कमजोरियां ने धर्म दियां कमजोरियां दा जिक्र नहीं है। खैर एक लंबी गल हो जाएगी मैं उसे गल बारे वापस आना चाहना साहबा ने आख्या भलिया ये लोग तेन धर्म कमाते नजर आवगे पर सच हकीकत यह है कि जे इन्हों तू कोल बैठ के देखे ना तो मैं तेन अपनी अख न दिखाना चाहना है। नवाब दौलत खां ने इतराज किया सतगुरु आखन लगे नवाब जी चलो तुसी राजनीतिक बंदे हो ते राजनीतिक बंदे बहुते ईमानदार नहीं होंगे ते तुसी आसे पासे भटकते रहे कोई वड्डी गल नहीं मैंने तुहाडे नाल तां कोई बहुता इतराज ही नहीं पर यह हकीकत है भी तुसी नमाज नहीं अदा कीती तुहाडा तन इत्थे जरूर सी पर मन इत्थे नहीं सी। धर्म दे काम विच इक्को ही मजबूरी है आम करके धंधा तुसी कल्ले तन नाल भी कमा लोगे पर धर्म कल्ले तन दे कमाया नहीं जे कमाया जाना धर्म ते दो चीजां दे नाल जुड़िया ही कमाया जाना है। कुछ गुरु की बाणी दे वचन कदे दिमाग च रखियो अपने सतगुर की सेवा सफल है। हुण इत्थे एक जिक्र नहीं आवे जे तू शरीर करके करी जाना साहब ने पाबंदी लाती कहन लगे जे को करे चित लाए क्योंकि तेरे तन ते मन जे एक होए तां उगवे रुत्ती हूं रुत होए जे एक होएगा तेरा तन ते मन दोवें एक सुर होणगे तां तेरी धर्म की कमाई लेखे पैनी है। आ भी बचन हजूर की बाणी का पढ़ते हो मालिक आखदे ने भाई रे राम कहो चित लाए अपने चित ला के ही राम नूं कहा। तुसीं आम जिंदगी च वेखो अपने घर च टेपा चलदियां ने अजकल ते गड्डियां च बड़ियां सहूलतां ने गड्डियां च लोकी हर वक्त धर्म की गुरबाणी की गल करदे ने पर कदे किसे ने कहा भी टेप तू धन है MP3 तू धन होगी तू ते दिन रात ही बाणी पढ़नी है ते कदे उन्हां नूं कहिंदे क्योंकि उहदा कारण है भी उह धन करके काम करदी है उहदे कोल मन नहीं है तन करके वह 24 घंटे भी बाणी पढ़े असि तद भी धन नहीं कहते बंदा अद्धा घंटा भी बाणी पढ़ता असि धन कह लग पे वडभागी कह लग पे संगत बच आ क्योंकि मनुख दे कोल कल्ला तन नहीं है मनुख दे कोल सजना मन भी है ते ए जदों धर्म असि मन करके कमाने ना वडभागी वह हुंदा जिहड़ा मन करके कमाउंदा है। साहब ने वचन आखे कहन लगे तैनू ये लोग धर्म कमाउंदे नजर आउणगे पर सच हकीकत धर्म नहीं कमाउंदे चलो नवाब दौलत खां तेरे नाल तां कोई इतराज नहीं ते काजी कहन लगे फिर तुसी मेरे नाल डाके नमाज पढ़ लेंगे
मैं तो इतने सी ना साहब कह लगे भी भलिया पुरखा तू है धर्मी बंदा धर्म की दुनिया खलोती है विश्वास से ते तेरे वर्गे बंदे का विश्वास उठ गया ते लोका दे विच मुंह दिखाउणा औखा हो जाएगा तू इत्थे गल नूं रहण दे पर तू इत्थे नहीं सी हुण आम करके मेरे वर्गा कचड़ हो जाएगा भी मैनू तुसीं कहिंदे मैं ते ज्ञानी बंदा मैनू किवें कह सकदे मैं ते दूजे नाल दो कदम अगे आ ते उहने फिर जदों इह दावा बन्निया सतगुरां वचन आखे कहिण लगे भलिया का जी इह ते चलो वकत दा हाकम है इह ते घोड़े खरीदण गया होया सी तू कमलिया घर विच ही घोड़ियां ने मगर भज्जिया फिरदा रहा नमाज तू भी नहीं पढ़ी क्या जी दूजे पक्ष तुहाडे नाल साझा करना चाहुंदा जे कोई धर्म कमाउंदियां होया भी मन बिरती जोड़ के भी कमावे फिर भी किते आखरी डंडे तो तिरक गया ना चेता रखी तू किथे दा किथे पहुंच जाएगा साखी विच दोवे अंग बड़े ध्यान नाल समझण वाले ने गुरु हरगोबिंद साहिब सच्चे पातशाह ने एक बारी अर्ज की गुरु की संगत विच बैठ के वचन आखे कह लगे गुरसिखो अज भुख बड़ी लगी है साहब जी हुक्म करो की छकना चाहते हो साहब कह लगे भाई अज मैनू जपजी साहब की भुख लगी है कोई मिटाने वाला कुछ कहे जेड़ा चित लाके बाणी पढ़ेगा अज गुरु पता नहीं की बख्शिश कर दे उस वेले भाई गोपाला सतगुरु जी के चरणों में जुड़िया श्री हरगोबिंदपुर जी साखी है गुरदासपुर के बिल्कुल लागे है बड़े पवित्र स्थान ने हुण भाई गोपाला गुरु की बाणी पढ़ते हैं बाणी पढ़ते हैं पढ़ते हैं आखिरी श्लोक दियां आखिरी पंक्तियां रह गईयां उत्थे तक पहुंच गया बड़ी चित बिरती लाके पाठ करिया सतगुरु गुरु हरगोबिंद साहिब महाराज जी ने फैसला कर ही दिया सी पहलो ये साखी नूं असीं इस तरह ना सुनाया करिए सतगुरु जी नाल दी नाल आसन छड्डदे चले गए किवें करे जे फिर ते गल कोई बड़ी चंगी नहीं होई मैनूं माफ कर दे मैं गल कहण लग्गिया जे उहदा ध्यान सी ना वी मेरा ध्यान घोड़ियां ते चला गया सतगुरु दा ध्यान भी तां फिर आसन वल सी ना यह नहीं गुरु का चित एकागर सी सतगुरु जी ने फैसला पहला कर लिया सी भई जे ये बाणी सुना दे ते इहनूं की लेना है सतगुरु वचन आखे कहण लगे तख्त ही बिठा लांगे इन्हू बराबर ही बिठा देंगे बाणी पढ़ने वाला कोई नीमा नहीं हो सकता मेरे मालिक ने फैसला कर लिया हुण जदों ओ आखरी श्लोक दियां आखरी पंक्तियां ते गया ते उत्थे जाकर दे मन विच ख्याल आ गया कहिण लगे गोपालिया बाणी ते पढ़ी गई किसे ठोकिया भी नहीं ते गल भी नहीं कोई होई ते तू आखरी किनारे लग चला बाई चांस सतगुरु खुश हो जाना ते तू मंगता उस वेले मंग ली सोचेगा थोड़ा उत्थे कदे कदा ही वक्त हुंदा है गुरु की नजर का ते तू जदों किते मालिक की रहमत होई ते उदों कुछ मंगेगा ते फैसला ते करना मन विच विचार बनी भी गुरु घर विच पंज घोड़े आए ने एक विधि चंद नूं खैर वखरी गल है सतगुरु जी ने घोड़े बन दिते उहदे च दो घोड़े खड़े ने ते एक घोड़ा किते तैनूं मिल जाए बाणी दी समाप्ति होई हजूर सच्चे पातशाह ने उसे वेले भाई गोपाले नूं बड़ा अदब दिता कहण लगे भलिया बहुत चंगा किया तू बाणी बड़ी चित ला के पढ़ी है पर सजना डिगया किथे जाके आखरी डंडे ते डिग पै जाके किथे पहले डंडे तो डिग पैंदा तो बाले शुरू कर नहीं दे तू आखरी डंडे तो डिग पै जाके हुण एक कम करो गुरु के सिखो इहनू घोड़िया दे तवेले च लै जाओ जिहड़ा भी घोड़ा है कवे एक नूं कवे पंज नूं कवे दस नूं कवे जिहड़े भी घोड़े नूं कवे इहनू घोड़ा दे दिओ मैं सिर्फ इतनी अर्ज करनी चाहुंदा है धर्म कमाउंदियां कमाउंदियां कई बारी बंदा रब दे बिल्कुल आसन ते बैठण वाला हो जांदा है पर साडी सुरत बिरत चोके लिया के इन्हां पशुआं दे बराबर खड़ा कर दिंदी है गल घोड़े दी नहीं गल तेरे पशुआं दी है ओ मना कदे तू बाणी पढ़दियां पढ़दियां नाम दे लड़ जुड़दियां जुड़दियां किथे दा किथे पहुंच जांदा है जदों उस आखरी डंडे तो तिसलिया ते आके पशु बिरतियां काम क्रोध लोभ मोह हंकार कोल आके फिर बैठ गया खटिया की है इसलिए धर्म एक पौड़ी है इहदा एक एक कदम बड़े संभल संभल के चढ़ना पैंदा है दूसरी बेनती करा समा अपना हो चले रहे वो बेनती यह करनी चाहना है कोई मनुख आखे भाई मैं धर्म तो बिना अपनी जिंदगी गुजार सकना है ये उहदा भरम हो सकता है पर यह धर्म नहीं है
हकीकत विच यह भी वह धर्म नहीं है। क्यों? क्योंकि पहलों भी अर्ज की थी, एक बार फिर दोहरा दें, अंदरूनी तौलत नूं बचाउण दा, अंदर चंगियां गल्लां पैदा करन दा, अंदरों चंगियां गल्लां नूं संभालण दा, अंदरों आत्मा नूं परमात्मा दे नेड़े करन दा, अंदरों मन नूं सुचेत करके अपने मूल नूं पछाणन दा, अपने अंदरों पशु वृत्तियां नूं दबाउण दा सिर्फ इको एक ढंग है, अपनी जिंदगी दे वेड़े विच गुरु नूं बिठा दईए, अपनी जिंदगी दे वेड़े विच गुरु दी बख्शिश नूं बिठा दईए। जो फिर गुरु अंदर बैठेगा ना, ते गुरु ते जदों भी कदम तुरेगा ना बंदे दा, गुरु ते उदों ही नत्थ खिच लैंदा, उदों ही इहदी जेवरी खिच लैंदा, उदों ही इहदी संगली खिच लैंदा। नहीं भलिया, तूं कुराही नहीं पै सकदा, क्योंकि तेरे उत्ते सिर उपर ठाडा गुरसूरा, नानक ताके कारज पूरा, मत को परम उड़े संसार, गुरबिन कोई ना उतर सपार, उड़े को गुर मार्ग पाया, अवर त्याग हर पंक्ति लाया। रात तुरे जांदियां कोई पीर पैगंबर ही हो सकता है जिहड़ा कदे ना भुलिया होवे, रात तुरे जांदियां बहुत लोग भुल जांदे ने, पर मेरा सतगुरु है ना जिहड़ा, ओह भुल्ले नूं राहे पाके इहनूं फिर दुबारे धर्म नाल जोड़ देंदा। चार पदार्थां विचों सब तो प्रथम पदार्थ है धर्म की बात, धर्म सिखाउंदा है बाकी जिंदगी दियां केड़ी जुगतियां नाल आपां मालक दे चरणां दे नेड़े हो सकने हैं। बाकी आने वाले दिनों विच जिवें जिवें आपां विचार करांगे, सोचांगे, अच्छा उन्हां नूं बेनती करांगा भी कोई विचार आपां इहो जिहा शुरू कर लांगे। पूरा हफ्ता तुहाडे कोल बैठ के गुरु गुरु जपण दा मौका मिलिया, बड़े चिरां दी तांग सी पर पूरी बड़ी लेट होई है, ते तुसी कृपा करो जे आपां रल मिल बैठ के गुरु दे चरणां विच इस हफ्ते नूं मना सकीए, मान सकीए, और साडा अंदर कवे भी असी पौड़ी पढ़ी नहीं है, पौड़ी चढ़ी है, साडा अंदर कवे भी पौड़ी चढ़ी है। इहा जिहा हफ्ता तुसी भी मेहर भरे हाथ रखियो, आपां रल मिल के कमा सकीए। भुल्लां दी खिमा जी अदब नाल आखो जी, वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह।